वेलकम बैक। AIMIM के नेता असदुद्दीन ओवैसी आम तौर पर अपने भड़काऊ और विवादित भाषणों के लिए सुर्खियों में आते रहे हैं, लेकिन आज उन्होंने दुनिया के सबसे खतरनाक आतंकी संगठन ISIS और उसके चीफ बगदादी को खुला चैलेंज दिया। साथ ही नौजवानों को आगाह भी किया कि वो ISIS में ना आए। ओवैसी ने बगदादी को दिया खुला चैलेंज। हम पूछना चाहते हैं उस अबू बकर से, उस जालिम से, जिस दिन तू नजर आएगा याद रख बगदादी तेरे जिस्म के एक नहीं 100 टुकड़े करके बताएंगे हम इंशाअल्लाह। ओवैसी ने ISIS को ललकारा और आज से ये दाइश या आईसिस का खात्मा होगा इंशाअल्लाह ताला। ISIS का नाम लेवा कोई नहीं होगा इंशाअल्लाह ताला। आज पहली बार AIMIM के अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने दुनिया के सबसे खतरनाक आतंकी संगठन ISIS के खिलाफ खुलकर कहा और सार्वजनिक मंच पर कहा। यही नहीं, उन्होंने ISIS के चीफ अबू बकर अल बगदादी पर भी बड़ा हमला बोला। ओवैसी ने कहा कि बगदादी जालिम है और उसने मुसलमानों को भी तकलीफ दी है। हम पूछना चाहते हैं उस अबू बकर से, उस जालिम से, कि तूने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मस्जिद नबवी में हरम में अपने सुसाइड बॉम्बर को भेजा। अरे जिस दिन तू नजर आएगा किसी मुसलमान को और हमारी हमीयत, हमारी गैरत और हमारी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत जिस दिन तू नजर आएगा याद रख बगदादी तेरे जिस्म के एक नहीं 100 टुकड़े करके बताएंगे हम इंशाअल्लाह। तूने दुनिया के सामने मासूम लोगों की गर्दनें काटी, जिस दिन तू जिंदा पकड़ा जाएगा तेरे जिस्म की हड्डी बोटी भी तुझको या तेरे चाहने वालों को नहीं मिलेगी इंशाअल्लाह ताला। तूने मुसलमानों को इतनी बड़ी तकलीफ दी कि हमारे अल्फाज उस तकलीफ को बयान नहीं कर सकते, हमारे अल्फाज उस तकलीफ को बयान नहीं कर सकते। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मदीने शरीफ की पाक सरजमीन पर बम ब्लास्ट होना बहुत बड़ा जुर्म है, बहुत बड़ा जुर्म है। ईद के 2 दिन बाद हैदराबाद में हुई इस बड़ी पब्लिक मीटिंग में ओवैसी पूरे रंग में थे। उन्होंने ISIS को मुजरिमों की फौज करार दिया। दाइश झूठ है, ये मुजरिमों की फौज है। उसका नाम निहाद खलीफा और उसकी फौज जहन्नम के कुत्ते हैं। ये लोग जहन्नम के कुत्ते हैं, झूठे हैं। आप पूछ सकते हैं कि असदुद्दीन ओवैसी तुम किस बुनियाद पर कह रहे हो? दाइश आइस का जो मैगजीन है जिसके जरिए वो दुनिया को अपनी बर्बरियत का पैगाम पहुंचाते हैं, उस मैगजीन का नाम दाबिख है। तकलीफ पहुंचाने की कोशिश करेगा, अल्लाह उनको नमक की तरह जो पानी में घुल जाती है उस तरह घुला देगा। और आज से ये दाइश या आईसिस का खात्मा होगा इंशाअल्लाह ताला। ISIS का नाम लेवा कोई नहीं होगा इंशाअल्लाह ताला। ये मदीने शरीफ पर बम ब्लास्ट, वहां पर सुसाइड बॉम्बर को भी जाना, ये आलम इस्लाम पर हमला है।